गेज जो है हमारा बिल्कुल छोटा सा है और जो जो तोते हैं ना ये काफ़ी ज़्यादा हैं। तो ना अभी मैंने बंद किया है और यहाँ पे इसको दाना वगैरह डालता हूँ, क्योंकि नीचे इस मुर्गे को डाल दी और चूज़ों को ना वहाँ पे मैंने जो है डाल दी दाने वगैरह। और ये मुर्गा अभी भी जो है ना इसे मारने के लिए आ रहा है। वेलकम टू द व्लॉग। तो कैसे हैं आप सब लोग? तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं। और ये है कि अभी मैं आया हूँ सेकंड घर में। लोगों को मैंने दाने वगैरह डाले हैं, ये तो फिनिश कर चुके हैं, लेकिन इनके लिए मैं आज लेकर आया था फीड भी साथ, वो भी इनको डालनी है चूज़ों को। तो यार इसको दाना खाना था, इनको मैंने डाला था, वो तो खा चुके हैं। और अभी इनके लेके आया था इनके लिए मैं बाजरा, और वो इनको अभी डाल दिया। तो पानी वैसे कल ही इनको मैंने रखा था साफ़, पानी तो अभी साफ़ है बर्तन में। यार बाकी यहाँ पे थी बारिश आज मॉर्निंग में, तो अभी भी वेदर बना हुआ है, वैसे बादल वगैरह छाए हुए हैं, लेकिन ये थी कि तकरीबन मॉर्निंग में बारिश स्टार्ट हुई और अभी जाकर तकरीबन ऑलमोस्ट 12 बजे ख़त्म हुई है। मुर्गे तो अभी निकालें तकरीबन ऑलमोस्ट कोई 24 घंटों बाद ही मैं आगे निकाले हैं, क्योंकि कल इवनिंग टाइम पे तो आया नहीं। तो अभी इनको वैसे फीड वगैरह की है। तो अभी जो आज इनका ना स्टोर रूम काफ़ी गंदा हुआ है, तो मे भी कि इसकी सफाई वगैरह मैं कर दूँ। और साथ में ये था कि मैं कुछ ले गया था बजीज़ वगैरह, कल भी व्लॉग में मैंने आपको बताया था कुछ तोते वगैरह ले आने थे, वो अभी ले गए हैं। तो उनको शिफ्ट करते हैं, जो हमारे पास एक छोटा सा गेज है उसमें उनको ना ले के आया था मैं साथ एक पेयर, लेकिन ये कभी गेज तो मेरे पास छोटा है, बट ये फ़िलहाल उसके अंदर उनको मैंने अभी डाला है गेज के अंदर। तो अभी इनको रखते हैं थोड़ी देर बाहर इधर बरामदे में, तो बाजरा वगैरह उनको किसी बर्तन में डालना है और पानी वगैरह उनको रखना है। ये तकरीबन ऑलमोस्ट कितने पेयर हैं हमारे पास, कुछ 7 एक पेयर हैं, 14 जो है ना ये तोते हैं। तो ये अभी आगे इनको वैसे मैंने गेज के अंदर शिफ्ट कर दिए, सारों को गेज के अंदर डाल दिए। और अभी इनको ना बर्तनों में रखना है कुछ बाजरा वगैरह। और उसके बाद ये है कि इसमें अभी वो लगानी थी, वो जो इसमें मटकियाँ टाइप थी, लेकिन वो भी नहीं लगाते हैं, क्योंकि ये जो है ना पिंजरा छोटा है, गेज जो है हमारा बिल्कुल छोटा सा है और जो जो तोते हैं ना ये काफ़ी ज़्यादा हैं। तो हमारे गेज में 2 बर्तन थे वो हैं छोटे छोटे, क्योंकि यहाँ पे इसमें आते ही टोटल 2 पेयर हैं, तो ये तकरीबन 7 पेयर हैं। तो अभी को बर्तन ढूंढ के पहले इनको रखता हूँ इसमें बाजरा। बाइक पे ले गया था इनको, तो ये थी बारिश, तो जिस वजह से ये आते हुए हो गए हैं गीले। तो भी इनकी थोड़ी सी आदत जो है ना टाइट सी हुई है। तो फिलहाल इनको मैंने अभी गेज में डाला है, तो ये कभी थोड़े ओपन छोड़े हैं, क्योंकि कुछ गीले हो गए हैं, अभी ये हो जाएंगे खुश्क, तो फिर ये इनके ज़रा जो पर वगैरह हैं वो ठीक हो जाएंगे। तो वैसे है ये छोटा सा ही, लेकिन ये फ़िलहाल आरजी इनको मैंने यहाँ पे शिफ्ट किया है। फिर देखते हैं इनके गेज की अगर कोई सेटिंग की तो इनको किसी बड़े गेज में डालना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत छोटा सा है और ये पीसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। मुर्गा और चूज़े तो बंद थे हमारे स्टोर रूम के अंदर, उनको तो मैंने निकाला है, लेकिन ये अभी हमारा जो दूसरा मुर्गा है वो नज़र नहीं आ रहा है। तो उसको ना देखता हूँ कहाँ बैठा हुआ है, उसको भी दाने वगैरह डालने हैं। तो आगे मौसम तो फिर यहाँ पे बारिश का ही है, मे बी कि थोड़ी देर तक यहाँ पे वेदर ऐसा बना कि बारिश वगैरह स्टार्ट हो जाए। तो ना अभी मैंने बंद किया है और यहाँ पे इसको दाना वगैरह डालता हूँ, क्योंकि ये ओपन होता है तो ये खाता ही नहीं है, ज़्यादातर वो उधर जाके सब्ज़ी में बैठा रहता है। और ये मुर्गे तो कर चुके हैं, यहाँ पे इनको दाना वगैरह डाला है, ये खा चुके हैं। और इसको भी इस टोकरे के नीचे मैं दाने आगे डालता हूँ, नीचे इस मुर्गे को डाल दी और चूज़ों को ना वहाँ पे मैंने जो है डाल दी दाने वगैरह। और ये मुर्गा अभी भी जो है ना इसे मारने के लिए आ रहा है बार बार। पानी के लिए ना बर्तन मिल नहीं रहा है, लेकिन ये कि हमारे पास एक प्याला सा पड़ा हुआ है। तो फिलहाल यहाँ पे मैंने अभी देखे, लेकिन कुछ ख़ास चीज़ उस तरह मिल नहीं है, तो उसी के अंदर इनको रखते हैं पानी, क्योंकि अभी और कुछ है नहीं। बाजरे के लिए तो एक बर्तन मिल गया था, तो उसमें इनको मैंने बाजरा डाल दिया, इसके अंदर इनको पानी और बाजरा वगैरह रख दिया। और इनको जो है ना स्टोर रूम के अंदर नहीं रखेंगे, ये जो सामने वाला रूम है, इस रूम के अंदर इनका गेज में रखूँगा। इनका गेज ना यहाँ रूम के अंदर मैंने रख दिया, क्योंकि स्टोर रूम के अंदर वैसे भी जगह भी नहीं है। दूसरी बात है उसके ऊपर उस रूम में कोई विंडो वगैरह नहीं है, तो यहाँ पे ये विंडो वगैरह है, तो इसलिए इनका गेज यहाँ पे मैंने इनका रख दिया अभी। बाकी इनको बाजरा भी डाल दिया और इस बर्तन में पानी भी इनको यहाँ पे रख दिया मैंने। और ये भी इन्होंने शोर डालना शुरू कर दिया, पहले तो बिल्कुल खामोश हुए थे। रूम के अंदर रखते हैं इनको पानी, और जो है ना हमारी मुर्गी जो चूज़े हैं इनको करते हैं बंद, क्योंकि सुबह से इनको मैं छोड़ के गया हुआ था ऑलमोस्ट 10 बजे से। तो अभी ये टाइम हो चुका है ऑलमोस्ट 2:30। तो ये तक मैं वापस आया हूँ 2-2.5 घंटे बाद, और अभी इनको पहले करते हैं बंद स्टोर रूम के अंदर। ये आ गए स्टोर रूम में, और जो है ना बर्तन इनका पानी का खाली है, इनको रखना है पानी, और यहाँ पे इनको डालनी है थोड़ी सी फीड। स्टोर रूम को तो मैंने लॉक कर दिया, चूज़े हमारे हो गए सारे इसके अंदर बंद, और मुर्गी भी।
और अभी जो एक मुर्गा रह गया, इसको मैंने टोकरे के नीचे बंद किया था, इसको मैं छोड़ता हूँ ओपन यहाँ पे। लेकिन वैसे दाने खा नहीं रहे, तो इसको मैं वैसे ओपन ही होते हैं, तो उसको भी निकाल दिया। दाने इसको यहाँ पे पड़े हुए हैं, पानी वहाँ पे रखा हुआ है काफ़ी बड़े बर्तन में। वैसे वेदर जो है ना, धूप वगैरह तो है नहीं, बादल छाए हुए हैं। वैसे थोड़ी देर पहले हल्की फुल्की लगी हुई थी धूप, लेकिन ये अभी स्टोर रूम भी कर दी लॉक, और जो हमारा मुर्गा है वो बाहर ओपन बनाते हुए, और जो दूसरे जो बजीज़ वगैरह में ले गए हैं वो इस रूम के अंदर बंद है। उधर कोने में इनका मैंने गेज वैसे रख दी है। अभी तो छोटा ही गेज है, लेकिन उसमें बंद कर दिए हैं। कुछ सेटिंग जो करनी हुई इनकी करूँगा कल, क्योंकि सुबह 10 बजे से मैं निकला हुआ था, अभी हो चुके हैं 3। तो बाकी आज का व्लॉग इधर ही एंड करते हैं। आप सबके आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हुई, वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं इंशाल्लाह न्यू व्लॉग में।